উত্তরপ্রদেশ থেকে আসা একটি শিব ভক্তদের বাস আটকে হেনস্থা করার অভিযোগ উঠল রামপুরহাট মহকুমা পরিবহন দপ্তরের বিরুদ্ধে পরিবহন দপ্তরের দাবি উত্তরপ্রদেশের গাড়িটির বেঙ্গলে পারমিট ছিল না উত্তরপ্রদেশ থেকে আসা শিব ভক্তদের একটি বাস বুধবার সকালে এগারোটা থেকে রাত দশটা পর্যন্ত আটকে রাখার অভিযোগ উঠল রামপুরহাট মহকুমা পরিবহন দপ্তরের বিরুদ্ধে ঘটনার প্রতিবাদে স্থানীয় বিজেপি নেতৃত্ব ১৪ নম্বর জাতীয় সড়কের উপর মল্লারপুরে বেশ কিছুক্ষণ পথ অবরোধ শুরু করে পরে মল্লারপুর থানার পুলিশ ঘটনাস্থলে গিয়ে সেই অবরোধ তুলে দেয় জানা যায় উত্তরপ্রদেশ থেকে একটি বাস শিবভক্তদের নিয়ে জল ঢালার উদ্দেশ্যে আসছিল ডালখোলা ইসলামপুর চেকপোস্টে বাসটিকে আটক করে কাগজপত্র চেক করা হয় এবং তাদেরকে নকল চালান দেওয়া হয় বলে অভিযোগ এমতো অবস্থায় ১৪ নম্বর জাতীয় সড়কের উপর মল্লারপুরে এম গাড়িটিকে আটক করে এবং ইসলামপুর চেকপোস্টে দেওয়া কাগজটি নকল বলে তীর্থযাত্রীদের বাসটিকে মল্লারপুরের কিষাণ মান্ডিতে আটকে রেখে দেওয়া হয় বলে অভিযোগ স্থানীয় বিজেপি নেতৃত্ব বিষয়টি জানতে পেরে বুধবার রাতে পথ অবরোধ শুরু করে ও বীরভূম জেলা শাসকের হস্তক্ষেপে সেই বাসটি ছাড়া হয় ও মল্লারপুর থানার পুলিশের পক্ষ থেকে বাস যাত্রীদের খাবার ও জলের ব্যবস্থা করা হয় পরবর্তীতে সেই বাস আবার বুধবার মধ্যরাতে ছেড়ে দেওয়া হয় हम लोग नहीं जाने थे कि गाड़ी का पैसा बाकी है कि क्या है हम लोग कुछ भी नहीं तो जान तो मालिक जाना जब इधर जा अंदर हम लोग आ गए तब हम लोग को समझ में आया कि हम लोग थाने में आ गए हैं हम लोग दोपहर तो से हिस्से में कुछ खाए भी नहीं कुछ फिर दो दिन हो गया हम, हम लोग खाने नहीं खाए पानी भी नहीं कि हम लोग पानी पिए इधर का पासा नहीं समझ में आए इधर का एरिया नहीं समझ हम लोग कहाँ जाएंगे क्या क्या चाह रहे हैं आप लोग हम लोग सच रहे हैं चाह रहे हैं हम लोग अपने-अपने घर जाए गोरखपुर से आए तेरे मंदिर के दर्शन किया आए तब ये लोग पकड़ लिए क्या बोला आप लोगों को अब आगे लोग तो लेबर लो, लोग जाने लेबर लोग हम लोग तो अंदर से

आपका जो जब उन्होंने टैक्स को जांच किया तो उन्होंने बताया कि आपका टैक्स फर्जी कटा हुआ है तो मैंने बोला सर मैं चेक पोस्ट इस्लामपुर से कटाया हूँ इस्लामपुर चेक पोस्ट से मैंने कटाया था उसको तो मैंने फर्द उस जहाँ से कटाया था उससे भी बात मैंने करा पहले उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया कि मैं किसी से बात नहीं करूँगा मैं चलान करूँगा सीधे सीधे उसके बाद थोड़े देर का बड़ा रिक्वेस्ट के बाद उन्होंने उससे बात किया तो फिर फिर उन्होंने उनसे बंगाली भाषा में उन लोगों से बातचीत हुई मेरे को तो कुछ समझ में नहीं आया कि उन्होंने क्या बात किया उसके बाद उन्होंने हमारी गाड़ी का एक लाख चौरानवे हजार चार सौ पैंतीस रुपये का चलान कर दिया और कहा कि जब तक ये पैसे पेमेंट नहीं होंगे तब तक गाड़ी आप कृषि मंडी में खड़ी कर दीजिए और कृषि मंडी में खड़ी होने के बाद यहाँ कोई सुविधा नहीं है न कोई प्रशासन की कोई व्यवस्था है यहाँ हमारे पास न कोई हम लोग के हेल्प के लिए पूछ नहीं रहा है तो बाबू आप लोग खाए कि नहीं खाएं छोटे छोटे बच्चे हैं कुछ बुजुर्ग महिलाएं हैं जिनकी दवा चल रही है कुछ लोगों के पैर फूट गए चल नहीं पा रहे हैं लोग तो प्रशासन की इतनी तो जिम्मेदारी बनती है कि हमने किसी अदर स्टेट के कवरियर संघ को मैंने बंधक बनाया है अगर শুনলাম বা বুঝলাম এখানে গাড়ির পেপার ঠিক আছে ওরা বেঙ্গলে ঢোকার পর যে ট্যাক্স কাটতে হয় সেটা ট্যাক্স কেটেছে কিন্তু সেটা এখন এখানকার এম থেকে বলছে ওটা জালি তো জালি যদি কেউ করেছে তাহলে বেঙ্গল থেকে আমাদের করেছে ইউপির লোকে তো কোনো দোষ নেই আর ইউপি বাসেরও কোনো দোষ ইউপি বা অন্যান্য দেশে অন্যান্য জায়গাতে যে মাইগ্রেন্ট লেবারদের যেটা বাংলাদেশি